देखिए यहाँ पे टिकट कटता है। हम लोग आज चिड़ियाघर घूमने आए हैं पटना का। देखिए लाइव आ रहे शंकर भगवान की देखिए चिड़ियाघर के अंदर हम लोग आज घुस गए हैं। देखते हैं आगे क्या है, जा रहे हैं, आप लोगों को दिखाते जा रहे हैं। देखिए आगे क्या क्या है। देखिए यहाँ पे सब रास्ता का दिया हुआ है लोकेशन। टिकट वहाँ से मिल रहा है, मैडम से बना लीजिए, गाड़ी अभी यहाँ मिल जाएगा। जल्दी जल्दी टिकट बनाइए, बैठिए। देखिए इधर भी क्या बनेगा? देखिए इधर देखिए ये भेड़िया है। देखिए यहाँ पे बैठा हुआ है। देखिए दिखाते हैं आप लोगों को जूम करके। देखिए यहाँ से फिर इधर का रास्ता है जाने वाला। देखिए यहाँ से अभी हम लोग जाएंगे उधर देखने के लिए।